अच्छे बच्चों हटो। ओए, इधर आओ, आपको आगे से बुलाया जाएगा। आपको कौन से लेके जाएगा? हम बोलेंगे अच्छा बच्चों बैठो, तुम कुछ नहीं जाएगा। अच्छा बच्चों, आज आप लोग का रिपोर्टर आने वाला है। आपसे सवाल पूछेंगे, आपको फटाफट जवाब देना है, ठीक है? ठीक है। अरे सर, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। मतलब बड़ा जो होता है खाना नहीं हो क्या बता रहे हैं? इतना हरा मिलेगा, तो समझा समझा मतलब दुनिया समझ क्या खत्म हो जाएगा। आपका गांव में कोई भी समस्या है तो इसमें बोलिए। मने हमारा में कोनो समस्या नहीं है। मने ओ चुलिया का मुर्गी बिया वो हमरा दुआ पर बहुत दिया तनी हम केस बड़ा बेटा है तुम। क्या है ये द्वार पर